मेंढक ने देखा कि उसका पैर एक पत्थर में बुरी तरह चिपक गया है। वह जल्दी जल्दी पैर छुड़ाने की कोशिश करने लगा, लेकिन पकड़ इतनी मजबूत थी कि उसका पैर निकल ही नहीं रहा था। आखिर में उसने मजबूरी में पत्थर को साथ लेकर ही कूदना शुरू किया, लेकिन कुछ ही देर में वह थक गया। तभी पत्थर एक तरफ झुकने लगा। मेंढक घबरा गया कि कहीं वह नीचे दब न जाए। उसने फटाफट अपनी जीभ ऊपर की एक टहनी पर लपेट दी। बहुत कोशिश की पर उसका संतुलन बिगड़ गया और वह सीधे एक गड्ढे में गिर पड़ा। अब वह उल्टा लटका हुआ था। उसने जीभ को रस्सी की तरह इस्तेमाल किया, पास की एक टहनी खींचकर अपने पैरों के नीचे फंसाई और बड़ी मेहनत से अपने पैर को पत्थर से छुड़ा लिया। आजाद होते ही वह आराम से नदी में कूदकर तैरना चाहता था, लेकिन जैसे ही उसने छलांग लगाई वह पानी में नहीं बल्कि एक बड़ी पत्ती पर जा गिरा। वह तैरने वाली मुद्रा में हाथ पैर चला रहा था, पर उसे समझ आया कि नीचे पानी है ही नहीं। गुस्से में वह उठकर फिर कूदा, पर इस बार वह इतनी ताकत से उछला कि सीधे सिर के बल जा गिरा। गुस्से में उसने दोबारा छलांग लगाई और इस बार वह एक पेड़ की टहनी पर चिपक गया। यही वही टहनी थी जिसका चिपचिपा रस उसके पैर को पहले पत्थर से चिपका चुका था। वह जोर जोर से झूलने लगा। टहनी टूट तो गई, लेकिन वह फिर भी हवा में लटका ही रह गया, बस जगह बदल गई थी। फिर उसने अपनी जीभ का इस्तेमाल किया और पानी में तैर रही एक लकड़ी पकड़ ली। पानी का तेज बहाव उसे आगे खींचता चला गया और वह आखिरकार आजाद हो गया। अब उसे बस अपनी पीठ में अटकी उस टहनी से छुटकारा पाना था। तभी आगे एक बड़ा झरना दिखाई दिया। वह डर गया और जल्दी जल्दी किनारे की तरफ तैरने लगा, पर चारों ओर ऊंची ऊंची चट्टानें थी। पीठ में फंसी टहनी उसके हाथ को चट्टान पकड़ने नहीं दे रही थी। झरना तेजी से नजदीक आ रहा था। आखिर उसने बड़ी मुश्किल से टहनी निकालकर फेंक दी और जैसे तैसे चट्टान पर चिपककर खुद को बचा लिया। उसने आसपास देखा और सोचा कि बेल पकड़कर झूलते हुए निकल जाएगा, लेकिन बेल उसका वजन सही नहीं सकी और टूट गई। वह नीचे गिरने ही वाला था कि तभी दो कमल पत्ते बहते हुए आ गए। मेंढक दोनों पर टिककर किसी तरह बच गया। आखिर वह किनारे तक पहुंच ही गया। पूरा सफर उसे थका चुका था, लेकिन फिर भी वह पानी में तैरना चाहता था। गुस्से में उसने जोरदार छलांग लगाई, पर वह वापस बाहर आकर गिर पड़ा। अब उसने सोचा ऐसे ही तैर लेता हूँ।